आज की वीडियो पे हम बात करेंगे अमेरिका और चीन के दरमियान बढ़ते हुए तसादम और मसलसल तेजी के साथ पैदा होने वाली कशीदगी के बारे में जैसे कि आप जानते ही हैं हैं कि जब से सर से सर डोनाल्ड ट्रंप बस में आ रहे हैं, तब से उन्होंने चीन को खास है हदफ बना के रखा हुआ है और उन्होंने कई बार कहा था कि चीन दुनिया के लिए खतरा है लेकिन ये बात कोई बहुत ज्यादा दुनिया में इसने मकबूलियत के पसीराई हासिल नहीं की न ही अमरीका और चीन के दरमियान तजारती ने कोई फर्क पड़ा था लेकिन जब से कोरोना आया दुनिया में अमरीकी सदर और अमरीकी हुकूमत ने इसको एक मौके के तौर पर इस्तेमाल किया और दुनिया भर को ये बताने की कोशिश की कि ये कोरोना वायरस जो है वो चीन की लेबार्ट्रीज से दुनिया को मुंतकिल हुआ हालांकि जितने भी तबी माहरीन है वो ये कहते हैं कि ये जानवरों जानवरों से इंसानों की तरफ मुंतकिल हुआ ना कि किसी लेबार्ट्री से लेकिन अमरीकी सदर अपनी बात पर अटल हैं और वो इसी बात को दुनिया को समझाने की कोशिश कर रहे हैं सबसे जो अहम बात गुज्त हफ्ते नोटिस की गई वो अमरीकी वजीर खारजा माइक पॉम्पियो का एक तफसीली ख़ताब है जो खास तौर पर चीन के बारे में था इस ख़ताब में उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हाई लाइट किए जो ये बताते हैं कि अमरीका की मुस्तबिल के बारे में चीन पॉलिसी क्या है और वो पूरी दुनिया को अपना बना हमनवा बना चीन के खिलाफ एक हवा या जिसे हम कहते हैं किसी जमाने में सर जाऊंग उस तरह का माहौल पैदा कर रहे हैं और रफ्ता रफ्ता जो आच्टा आच्टा तो साधन की तरफ भी जा सकता है मिसाल के तौर पे इस तकरीर में मैं उसके पॉइंट्स की तरफ बाद में आऊंगा पहले आपको एक इंटरेस्टिंग बात यह बता दू कि उसमें बहुत ज्यादा चीन के जो सदर है वो जो कम, आ, शी जिनपिंग उन पर और कम्युनिस्ट पार्टी के जो मरकजीदेदार हैं उनके ऊपर बहुत ज्यादा ज़ाती हमले भी किए गए उनका तमस्कर उड़ाया गया उड़ाया गया और उन्हें दुनिया का सदर शी जी पिंग को दुनिया का सबसे बड़ा डिक्टेटर जाबर यानी टायरेंट करार दिया गया माइक पम्पियो कहते हैं कि सदर शी जिन पिंग कहते हैं कि इक्कीसवीं सदी चीन की सदी होगी ये उनका ख्वाब है पॉम्पियो कहते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा झूठ है और ये दुनिया के लिए सबसे बड़ा खतरा है जिसका हमें मुकाबला करना होगा वो कहते हैं कि हमें चीन को चीन अमेरिका के अंदर जब आया तो हम समझते थे कि वो एक पीसफुल ताकत के तौर पे आया लेकिन अब हमें आहिस्ता आहिस्ता पता चल रहा है कि वो हमारे वसाइल के ऊपर कब्जा कर रहा है वो अमेरिका में तजारत नहीं बल के रेड़ मारने के लिए आया हुआ है इसी तरह उन्होंने कहा है कि जो निजामों के हवाले से भी उन्होंने बात की वो कहते हैं कि अमेरिका ने दूसरी जंग अजीम के बाद दुनिया में एक वर्ल्ड आर्डर मुतारफ करवाया था जिसकी बुनियाद पे ये आज की दुनिया जिसमें शख्सी आजादी है जमहूरीत है और सब लोगों को अपनी मर्जी के साथ मुख्य निज़ाम और मजाहबे अमल पैरा होने की आज़ादी है वो इसके मुतबाद एक निज़ाम दुनिया में मुतारफ करा रहा है जिस जो एक जाबराना निज़ाम है और जिस पर अमरीका को सख्त एतराज है और वो इस निज़ाम को कभी कबूल नहीं करेगा माइक पम्पियो कहते हैं कि हमें चीन के खिलाफ सब दुनिया सारी दुनिया को मिल के लड़ना होगा और इस खतरे को हमें मिल के होगा इसी सिलसिले में वो कुछ गुजशत हफ्ते बरतानिया भी आए और उन्होंने बरतानिया से बात की और बरतानिया से कहा कि हम चाहते हैं कि सारी दुनिया चीन के खतरे को समझे बरतानिया ने अमेरिका की लह में लय मिलाते हुए हवावे जो दुनिया की बहुत सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी है उसको अपने मुल्क से निकाल दिया और जा अब जानते हैं कि अमेरिका पहले ही उसके ऑपरेशन बंद कर चुका है अगर जो यूरोप के दूसरे मुल्क अन्य मुल्कों ने अभी अमेरिका की पैरवी नहीं की लेकिन वहां भी चीन के खिलाफ एक माहौल पैदा किया जा रहा है चीन के खिलाफ अमरीकी अमरीका में रामा को भड़काने इस्ताल दिलाने के लिए पॉलिटिकल लेवल पे जितनी भी इस वक्त इलेक्शन की मुहिम चल रही है उसमें एक मरकजी मेहवर जो है वो वो सियासत का का और पॉलिटिकल कैंपेनिंग जो है वो चीन है चीन दोनों पॉलिटिकल पार्टीज और खास तौर पे जो रिपब्लिकन हैं यानी हुक्मरान जमात जो है वो चीन को खसूस तौर पर हदफ बनाए हुए है अभी मैं आपको इंटरेस्टिंग बातें दो तीन बताता हूँ बाईस जुलाई को यानी गुजश्ता हफ्ते ये हुआ के हूस्टन में अमेरिकी कौंसिल खाने का जो स्टाफ है उसको वहाँ से निकाल दिया गया और उसका बंद कर दिया गया बाईस ही जुलाई बाईस ही जुलाई को अमरीका में जो चीन के मीडिया के नुमाइंदे थे उन्हें भी वहाँ से निकाल दिया गया और अब न्यूयॉर्क टाइम ने एक खबर भी दी है कि अमेरिका इस बात पे गौर कर रहा है कि चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के जो हैं और जो उनके अहिल खाना है उनके ऊपर सफरी पाबंदियां लगा दी जाए इसका मतलब है कि वो अमेरिका में नहीं आ सकेंगे या दुनिया के दूसरे ममालिक में भी नहीं जा सकेंगे आज की इस वीडियो में हम ये बात नहीं करेंगे कि चीन इसको कैसे रिएक्ट कर रहा है या रिस्पॉन्स करेगा लेकिन मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात ये बताऊं ये सारी बातें जो जो अमरीकी सदर या अमरीका के वजीर खारजा चीन के बारे में कर रहे हैं वो सुन के तो मुझे दो बातें याद आती हैं एक तो मुझे याद आता है कि जिस तरीके से इंडिया और पाकिस्तान की लीडरशिप एक दूसरे के ऊपर ब्लेम लगाती लगाती रहती है लगाती है एक दूसरे की तस्दीक करती है इसी तरह अमरीकी और चीनी लीडरशिप ये कर रही है है दूसरी बात मुझे याद आती है, और शायद आप सबको भी याद हो कि नब्बे की दहाई में जब सोवियत यूनियन खत्म हो चुका था तो एक किताब छपी थी जिसका नाम था तहजीबी कशमकश इस किताब में एक मगरबी मुसनिफ थे उन्होंने ये बात लिखी थी कि दुनिया को फ्यूचर में जो मगरबी तहजीब है उसको दो दो तहजीबों से खतरा उनकी आबादी तेजी से बढ़ रही है और दूसरी एशियाई ताकतें खासतौर पे चीन जो माशी तौर पे भी मजबूत हो रहा है फौजी तौर पे भी मजबूत हो रहा है। और इसकी मजबूती एक निजाम जिंदगी की मजबूती भी है जो अपोजिट है मगरबी निज़ाम जिंदगी के तो उन्होंने अपने लोगों को यानी अमरीका को ये बात समझाई थी इस किताब में कि उन्होंने दुनिया की जो इमामत है यानी जो जो दुखमरानी है उसको अपने हाथ में रखना है और इसके लिए उन्होंने दुनिया में मगरबी तहजीब को गालिब रखने की कोशिश करनी है इसके लिए उनका टकराव मुसलमानों से होगा और चाइनीज से होगा मुसलमानों से टकराव हमने देखा इराक में हुआ आ, शाम में हमने देखा लिबिया में देखा अफगानिस्तान में देखा लेकिन चूंकि मुसलमान कोई इतनी पोटेंट किस्म की फोर्स नहीं थे कि जो अमेरिका को चैलेंज कर सकते तो अब अगला हदफ जो है यानी अगली जो जंगों का प्रभाव कंडे का और सफारती तौर पर किसी मुल्क को तना करने का जो मुहिम हमें नजर आती है वो वैसी है जो पहले मुसलमानों के हवाले से होती थी वह चीन के खिलाफ जारी है और एक और बात याद रखिए कि, कि ये हमें दूसरी जो चीज याद दिलाता है वो सत जंग का जमाना है 1946 का जमाना है जब अमेरिका ने सोवियत यूनियन को दुनिया के लिए सबसे बड़ा खतरा दुनिया के निजाम के लिए खतरा करा दिया के सत जंग शुरू की थी और वो सत जंग रूस के सोवियत यूनियन के बिखरने का शराजा बिखरने तक जारी रही अब वो एक नई शक्ल में दुनिया में उभर रही है नाजरीन अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें अगली वीडियो में हम आपको यह बताएंगे कि चाइना इस सारी सिचुएशन को कैसे रेस्पॉन्ड कर रहा है